एक मजबूत बरगद की शाखा पर काली, छोटी काली कौआ अकेला बैठा है, जो चमकदार आकाश के खिलाफ एक स्पष्ट आकृति है। वह अन्य कौवों के साथ जुड़ने की कोशिश करता है। दोस्ती के उसके छोटे इशारों को ठंडी, खारिज करने वाली काव काव से मिलाया जाता है। अन्य कौवे उड़ जाते हैं, काली को शाखा पर अकेला छोड़ देते हैं। मेरा दिल दुखता है, विशाल बरगद के पेड़ के नीचे उसकी अकेलेपन को देखकर। घने हरे जंगल अंतहीन रूप से फैले हुए हैं, जो अनदेखे जीवन से भरे हुए हैं। जैसे काली इसकी गहराई में प्रवेश करती है। घने चंदवा से धूप छनकर काली के दृढ़ चेहरे पर धब्बेदार छाया डालती है। काली का हर कदम उद्देश्य से भरा है। वह आगे बढ़ता है, अपने सच्चे दोस्त को खोजने के अटूट संकल्प से प्रेरित। काली की आंखों में आशा की चमक के साथ घने जंगल के चंदवा से सूरज की रोशनी छनकर आती है। तेजू कौआ हवा में उड़ता है, जो जीवंत हरे रंग के खिलाफ काले पंखों का धुंधलापन है। काली ऊपर देखती है, दोस्ती का हाथ बढ़ाती है। चलो दोस्त बनते हैं। तेजू एक शाखा पर बैठता है, उसकी काली आंखें उदासीनता से चमकती हैं। मेरे पास समय नहीं है। काली का चेहरा थोड़ा उतर जाता है, निराशा की एक झलक उसके चेहरे पर छा जाती है। तेजू फिर से अपने पंख फैलाता है, घने पत्तों में गायब हो जाता है, काली को अकेला छोड़ देता है। जंगल के हृदय में काली गोलू को देखती है, जो हमेशा नाश्ता करता रहता है। गोलू की छोटी आंखें अपने भोजन पर टिकी हुई हैं, जो उसके आसपास की दुनिया से बेखबर है। काली दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए आती है, लेकिन गोलू का एकमात्र सच्चा प्यार उसके सामने अंतहीन दावत बनी हुई है। जंगल में गहराई में काली का दुख महसूस किया जा सकता है, एक छाया जो क्षण भर के लिए उसकी जीवंत आत्मा को धुंधला कर देती है। आशा की किरण तब उभरती है जब वह मिन्नी को देखती है, जो अलौकिक सुंदरता की एक कवयित्री है। सूर्य की रोशनी जंगल के फर्श पर पड़ती है, क्योंकि काली घने पत्तों के बीच बौनी मिन्नी के पास घबरा कर जाती है। वह हिचकिचाता है, साहस जुटाता है। उसका छोटा सा शरीर प्रत्याशा से तनावग्रस्त है। मिन्नी, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? काली पूछता है। उसकी आवाज मुश्किल से एक फुसफुसाहट है। मिन्नी जवाब देती है, दोस्ती थोपी नहीं जा सकती काली। पहले देखते हैं कि क्या हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। एक अचानक सरसराहट शांति को भंग कर देती है। घने हरे चंदवा के माध्यम से एक लहर, एक कौवे का पंख कांटों में फंसा हुआ, अड़ियल कांटों के खिलाफ एक बेताब संघर्ष। तीव्र चीखें नम हवा में प्रवेश करती हैं, पेड़ों के माध्यम से गूंजती हुई एक हताश गुहार। छोटा सा पक्षी, विशाल जंगल में फंसा भेद्यता का प्रतीक। जंगल देखता है, कौवे की हताश लड़ाई का एक उदासीन गवाह। काली एक साफ जगह में फट जाती है, दृढ़। एक छोटा कौआ जमीन पर घायल पड़ा है। काली घुटने टेकती है, उसका चेहरा चिंता से भरा हुआ है। वह धीरे से कौवे के फंसे हुए पंख की जांच करती है। कांटा कसकर धांसा हुआ है, जिससे परेशानी हो रही है। घने जंगल के चंदवा से सूरज की रोशनी छनकर आती है, जो जीवंत हरी पत्तियों पर धब्बेदार छाया डालती है। मिनी, एक छोटी सी गुंजन, जंगल की शांति के खिलाफ गति के धुंधलेपन के रूप में दिखाई देती है। उसकी पतली चोंच सावधानी से कांटों के बीच में जांच करती है, एक छिपे हुए अमृत स्रोत की तलाश में। शुद्धता और सुंदरता के साथ वह अपने हल्के पंखों का उपयोग कांटेदार शाखाओं को धीरे से अलग करने के लिए करती है। हवा उसके पंखों की तेज धड़कन से धीरे से गूंजती है, प्रकृति के लचीलेपन का एक सिम्फनी, रंगों का एक फटना। जैसे ही उसे अपना पुरस्कार मिलता है, एक जीवंत फूल जो कांटेदार आलिंगन के भीतर छिपा होता है। अब आजाद छोटा कौआ चमकदार जंगल की धूप में अपने पंखों को फड़फड़ाता है। यह काली और मिन्नी की ओर देखता है, उसकी छोटी आंखें अपार कृतज्ञता से भरी हैं। कौवा धीरे से चहचहाता है, घने पत्ते के माध्यम से गूंजता हुआ धन्यवाद का स्वर। काली और मिन्नी एक मुस्कान का आदान प्रदान करते हैं। उनके दिल कौवे के हार्दिक धन्यवाद से गर्म हो जाते हैं। जंगल उनके चारों ओर सांस लेता है, जो स्वतंत्रता और दयालुता की भावना से जीवंत है। घने चंदवा से छनकर आने वाली धूप जंगल के फर्श पर पड़ती है,
जो एक ऐसी दुनिया है जो छिपे हुए जीवन से भरी है। अंगूर की बेलें पन्ना पर्दे की तरह लटकती हैं, एक मंच को फ्रेम करती हैं जहां अदृश्य प्राणी नम हवा में रहस्य फुसफुसाते हैं। मिन्नी की आवाज जंगल के संगीत में गूंजती है। काली ने बिना सोचे मदद की और एक सच्चा दोस्त वह है जो दिल से दयालु होता है। उसके शब्द ईमानदारी से गूंजते हैं। हवा में एक वादा लटका हुआ है, मैं काली की दोस्त बनने को तैयार हूं। घने चौकस जंगल के बीच दोस्ती की एक मूक प्रतिज्ञा जड़ जमाती है। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे काली का दिल उड़ता है। खुशी उसके अंदर से विकीर्ण होती है क्योंकि उसे एहसास होता है कि उसे एक सच्चा दोस्त मिल गया है। वह उछलती है और घूमती है। उसकी हंसी पत्तियों के माध्यम से गूंजती है। शुद्ध, बेकाबू खुशी का नृत्य। सूर्य की रोशनी चंदवा से छनकर आती है। उसके चेहरे पर धब्बेदार पैटर्न बनाती है क्योंकि वह इस नए बंधन का जश्न मनाती है। उसकी आंखें खुशी से चमकती हैं, जो प्राचीन पेड़ के भीतर और आसपास पनपते जीवंत जीवन को दर्शाती हैं। बरगद के पेड़ से धूप की किरणें आती हैं, जिससे नम धरती पर छाया पड़ती है। हवा अदृश्य पक्षियों की चहचहाहट से भरी है। कोमल हवा में पत्तियां सरसराहट करती हैं। मिन्नी की आवाज शांत उपवन में गूंजती है, अब हम दोनों ही हैं, लेकिन शायद दूसरे भी हमारे साथ जुड़ेंगे। विशाल बरगद के नीचे एक अकेला व्यक्ति काली चुपचाप बैठा है। हवा शांत है, धूप छिटपुट है। कौवे टहनियों पर बैठे हैं। उनकी ऑब्सीडियन आंखें सावधानी पूर्वक जिज्ञासा के साथ काली को देख रही हैं। एक धीमी बदलाव। कौवे एक एक करके काली की कोमल उपस्थिति को स्वीकार करते प्रतीत होते हैं। काली का चेहरा नरम पड़ जाता है। अकेलापन कम हो जाता है क्योंकि उसे प्रकृति के आलिंगन में अप्रत्याशित संगति मिलती है। काली ऊपर उठती है। पंख घने नम जंगल की हवा से गुजरते हैं। एक हल्की हवा काली का पीछा करती है। उसके पीछे पत्तों को सरसराहट करती है। बेलें धीरे धीरे झूलती हैं, काली के गुजरने से विचलित, जैसे स्वागत करने वाली भुजाएं। वह आकाश के खिलाफ खड़ी है, ताकत और अनुग्रह का एक सिलहूट।